ये जो कार है वॉक्सवैगन की वेंटो, इसमें मिक्सिंग का प्रॉब्लम है, जैसा कि देख सकते हैं। चेक इंजन लाइट मतलब इंटर लाइट भी आ रहा है इसके अंदर और चेक लाइट आ रहा है। ठीक है, देखते हैं इसको स्कैनिंग करके क्या ट्रबल कोड आ रहा है, क्या इशू है इसमें, पहले चेक करते हैं स्कैनिंग करके। मोबाइल थोड़ा घुमाना भाई यार, नहीं आ रहा है इस तरफ। हाँ, सिस्टम स्कैन हो रहा, थोड़ा टाइम लेगा ये। ठीक है, 2-3 मिनट तो लेगा, 3 मिनट, क्योंकि पूरा सिस्टम स्कैन हो रहा है, थोड़ा टाइम तो लेगा ये। और जो वेंटो वगैरह में जो प्रॉब्लम ज़्यादा आता है, ये मिसिंग का या पिकअप वगैरह का, ज़्यादातर EGR का इशू रहता है। ठीक है, EGR, टर्बो बूस्ट चार्जर, बट ज़्यादा जो मैंने फेस किया, यानी जो ज़्यादा जो इशू आता है वो EGR का ही आता है। ये सब ओके रहता है तो फिर इंजेक्टर का आता है, इंजेक्टर का भी रहता है, बट इतना नहीं आता। ज़्यादातर EGR ही दिखाते रहता है। इसमें रेटर लाइट वगैरह ब्लिंक कर रही है। देख रहा यार, जैसा कि देख सकते हो जी स्कैन है। ठीक है, बहुत पुराना है ये, अब तो शायद बंद भी हो गया, मिलता भी नहीं होगा ये। जी 7 तक होगा, अभी 13 तक होगा कंप्लीट, जो भी बताया गया है। और वीडियो क्लियर नहीं आती, मोबाइल चेंज करने वाला हूँ थोड़ा, 1 आध महीने बाद। ठीक है, शायद इंशाल्लाह मोबाइल मतलब अच्छी क्लैरिटी आएगी। अभी थोड़ा चल रहा है तो काम चलने दे रहे। ठीक है, कभी कभी वीडियो क्लियर नहीं आती, धूप, अभी की धूप है इसके लिए क्लियर नहीं आ रही है। ठीक है, तो मोबाइल चेंज करेंगे तो शायद धूप में, या तो फिर एक दूसरा कुछ लेंगे वीडियो बनाने के लिए। बहुत कंप्लेंट है, वीडियो कंप्लेंट नहीं आती करके, मैं समझ सकता हूँ, बट क्या करूँ, कोशिश करता हूँ मैं अच्छी बनाने की, बट होती नहीं है ऐसा। सिस्टम स्कैन में थोड़ा टाइम लेता है ये, कोई भी हो, मतलब लॉन्च बहुत फास्ट करता है, जी स्कैन वगैरह थोड़ा टाइम लेता है। और इतना लॉन्च थोड़ा 1 आध मिनट के अंदर, 1.5 मिनट के अंदर कर देता है पूरा सिस्टम स्कैन। 12 तक हो गया, एक बाकी है, फिर हो जाएगा शायद। ओके, तो इसमें 3 ट्रिपल कोड आ रहा है, कूलेंट पंप, फ्यूल इंजेक्टर, इंजेक्टर सिलेंडर 1।
लाइट, ठीक है, क्लियर कर लेते हैं इसको एक बार, फिर देखते क्या आ रहा है। तो इसमें जो बाकी तो फॉल्ट क्लियर हो गया, बट ये जो इंजेक्टर का कोड है ये जान नहीं रहा है, तो मतलब इसमें जो 1 नंबर का इंजेक्टर है उसका प्रॉब्लम है, इंजेक्टर चेक करना पड़ेगा, ठीक है। इसका ये जो ट्रबल कोड आ रहा है इंजेक्टर का आ रहा है, इंजेक्टर का इशू है, 1 नंबर इंजेक्टर चेक करना पड़ेगा।